जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं आप लोग? आज की इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं इस रबर एग्जॉस्ट को, जो कि रॉयल इनफील्ड के लिए आता है और बहुत सारे लोग इस पर क्लेम करते हैं कि ये जो थ्रोटल साउंड है हमारे साइलेंसर की उसको इंक्रीज़ करता है। तो आज हम इसको रिव्यू करेंगे और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या ये रियली में वर्क करता है या फिर ये यूज़लेस है, और अगर इसमें ये जो साउंड है ये अगर इंक्रीज़ नहीं होता है तो इसके अलावा इसके क्या यूज़ है, ये भी आप लोगों को आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना। डायरेक्टली जंप करते हैं मेरे सीधा रिव्यू में। मैंने एक शॉर्ट सी क्लिप बनाई जिसमें मैंने आप लोगों को एक तरीके से कंपेयर करके बता रखा है विदाउट एंड विद दी रबर एग्जॉस्ट जो ये आप लोगों को मिल रहा है। तो आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो वो दिखाई देगी, आप लोग अपने आप से जज करिए कि कैसा इसका साउंड डिफरेंस आ रहा है। हेडफोन्स अप्लाई कर लेना अगर रियली में साउंड का डिफरेंस चेक करना हो, और उसके बाद मैं आप लोगों को अपने जो रिव्यूज़ हैं वो प्रेजेंट करूँगा, प्लस और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दूँगा। सो लेट्स सी द वीडियो। जैसा कि आप लोगों ने शॉर्ट सी वीडियो में देखा कि क्या डिफरेंसेस है दोनों में, और अगर आप लोग ध्यान से सुनेंगे तो कोई भी डिफरेंस नहीं दिखाई दे रहा है। ये चीज़ बिल्कुल भी साउंड इंक्रीज़ नहीं करती है। जैसा कि अभी आप लोगों ने वीडियो में देखा, दोनों का जो थ्रोटल था विदाउट एंड विद द रबर एग्जॉस्ट बिल्कुल सिमिलर था। तो क्या है इसका रियली में यूज़, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। बेसिकली ये यूज़ होता है आप लोगों के साइलेंसर को प्रोटेक्ट करने के लिए। जो रॉयल इनफील्ड का साइलेंसर आता है वो हल्का सा ज़्यादा लंबा आता है दूसरे जो बाइक्स होती है उनसे। जैसे दूसरी बाइक्स का पहले टायर लगता है, बट रॉयल इनफील्ड का पहले जाके साइलेंसर लगता है दीवार पर या कोई भी पीछे अगर ऑब्जेक्ट हो। तो उससे सेफ गार्ड करने के लिए आप लोगों के ये प्रोडक्ट बनाया गया है। आप ये कर सकते हैं कि अगर आप जब कभी बाइक निकाल रहे हो और पीछे दीवार में हिट कर जाता है साइलेंसर, तो आपके साइलेंसर में भी और आपकी जो दीवार होती है उसमें भी इम्पैक्ट पड़ता है और दोनों को ही डैमेज होता है। ठीक है, तो डबल डैमेज आप लोगों को एक साथ झेलना पड़ता है। तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। प्लस अगर आप लोगों को ये चीज़ शो ऑफ के लिए अच्छी लगती है कि दिखाने में अगर आप लोगों के बुलेट के पीछे लगी है और आप लोगों को लगता है कि ये चीज़ अच्छी लग रही है, तो उसके लिए आप लोग यूज़ कर सकते हैं। बट फॉर इंक्रीजिंग दिस साउंड दिस इज़ वेस्ट ऑफ मनी, मत यूज़ करना। ठीक है, सो आज का यही रिव्यू था मेरा कि ये साउंड तो इंक्रीज़ नहीं करेगा, बट हाँ इसके कुछ अपने बेनिफिट्स हैं, यूजेस हैं, जिनके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और आई होप यू लाइक दिस रिव्यू। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक मार देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब मार देना अगर और ऐसी वीडियोस चाहिए हो। और अगर आप लोगों को कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसका आप लोग चाहते हैं कि मैं रिव्यू करूँ अगली वीडियो में, तो बताना मुझे, मैं आप लोगों से बताऊँ अगली वीडियो में। टिल देन, जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान, बाय बाय।